हेलो गाइज, आपको टेक्निकल शिक्षा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने जा रहा हूँ सेटिंग से, जहाँ से आप जो भी डायल नंबर है और आप नंबर को डायल करते हैं तो आपको एक अच्छा सा साउंड सुनाई देगा, और कभी भी डायल करेंगे तो सुनाई देता ही रहेगा। और सेटिंग में करने से होता है। तो आपको सेटिंग में जो भी फंक्शन है उसको आपको हम बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जाना होगा फ़ोन सेटिंग, जहाँ से आप फ़ोन किसी को करते हैं, कॉल करते हैं, वहाँ पे जाना होगा। जाने के बाद आपको यहाँ पे जा कर के 3 डॉट पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एडवांस सेटिंग। तो यहाँ पे एडवांस सेटिंग में जाइए। जाने के बाद यहाँ पे देखिए डायल पैड टच टोन्स है। तो यहाँ पे यहाँ पे मेरा ऑन है, ऑफ़ करते हैं, फिर से ऑन कर लेते हैं। आपका ऑफ होगा इसलिए नहीं बजता होगा। तो यहाँ पे आप ऑन कर लीजिए। ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे फिर आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको यहाँ पे देखिए हम कोई भी नंबर डायल करते हैं, इस तरह से देखिए बज रहा है। तो आपको इस तरह से सेटिंग करना है। तो आप बस छोटी सी ट्रिक है, बस सेटिंग में जाना है और आपका हो जाएगा इस तरह से एकदम अच्छा सा टोन सुनाई देगा। तो आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और मैं आपको आगे नेक्स्ट वीडियो में आपको और कोई अच्छा सा ट्रिक लेकर आऊँगा। तो अभी के लिए बाय, थैंक यू।